और आप देख सकते हैं कि इसका जो आपका टूल बॉक्स होता है, यहाँ पे आपका की लगाना है और यहाँ पे इसको पहले मैं ढीला करूँगा। और आप देख सकते हैं कि ये इतना अभी ले कर रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा टाइट करने की कोशिश करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, एक नए ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जो है आज के इस ब्लॉग में मैं आपको KTM RC का जो चैन है कैसे टाइट करते हैं उसके बारे में जानकारी दूंगा। ठीक है, समझ गया। क्योंकि जिसके पास KTM RC होती है उसको पता होता है कि इसका जो चैन है बहुत जल्दी ढीला हो जाता है और इतना लूज हो जाता है कि जब भी इसको रोड पर निकलो तो इसमें कट की बहुत ही फालतू आवाज़ आती है, तो उसको फिक्स करना बताएंगे। और मुझे तो नहीं आता बिल्कुल भी, लेकिन इनको जो है किसी भी बाइक का चैन ठीक करने का 20 साल का तजुर्बा है। नहीं बाबा 20 मिनट और 20 मिनट, हाँ ज़्यादा अंतर नहीं, बस 19-20 साल का फ़र्क है, कोई दिक्कत नहीं है। 20 मिनट का तजुर्बा है। बड़े खतरनाक लोग हैं। तो आइए दिखाते हैं कि इस बाइक में जो है चैन कैसे टाइट की जाती है। सारा जो टूल है इस बाइक के अंदर दिया जाता है पहले से, तो मैं दिखाता हूँ कैसे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले इसका जो सीट है ये निकालना पड़ेगा। मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ एक बार, ताकि आपको सब कुछ डिटेल में समझ में आए। A few moments later. और आप देख सकते हैं कि इसका जो आपका टूल बॉक्स होता है, यहाँ पे आपका की लगाना है और जिसके साथ में चाबी मिलती है इसकी की होती है। हम उसे निकाल लिए और यहाँ पे जो हमारे आप सीट देख सकते हैं, 2 डिवाइडेशन हो गया। और यहाँ पे इसके जो भी ज़रूरी टूल्स होते हैं, जो बेसिक टूल्स होता है, जो आपके नॉर्मल काम आते हैं, इसमें ये कंपनी इसमें प्रोवाइड करती है आपको। और इसी से ही आज हम लोग चैन को सही करने वाले हैं। तो और आप इसमें देख सकते हैं बेसिक कुछ टूल्स होते हैं जिसकी मदद से, तो इतना समझ लीजिए कि इसमें जितने नॉर्मल की लगे हुए हैं, एलंकी है, टोटल चीज़ दे दिया गया है, जिससे आप अपना बेसिक काम कर सकते हैं और समझिए सारा काम इसी कर सकते हैं। तब मैं इसी की मदद से इसको खोलने वाला हूँ। और आप देख सकते हैं पहले इस नट को खोलने के लिए हमको इस वाले टूल किट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और यहाँ पे इसको पहले मैं ढीला करूँगा और मैं किस तरह ढीला करने वाला हूँ देख सकते हैं। इसे लगा लेंगे और तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। बहुत जोर लगाना पड़ रहा है भाई, आपको सारी मेहनत करनी जरूरी पड़ सकती है। और आप चाहते हैं थोड़ा जल्दी खुल जाए तो हमसे तगड़े आदमी का इस्तेमाल करा। और अभी इसको बैठा के चेक करने के लिए, मतलब डिस्प्ले कहीं आगे पीछे हो रहा है तो चैन थोड़ा ढीला टाइट हो सकता है। तो अब इधर लेके आ जाइए, इधर दिखाता हूँ। और हल्का सा स्टैंड मार लो, पूरा स्टैंड मार लो इसका। और अभी आप नीचे देखें, अभी आप देख सकते हैं ये चैन कितना यहाँ पर लैग कर रहा है, इतना ज़्यादा। तो थोड़ा सा ब्रेक मार के आगे गाड़ी घुसइएगा। ब्रेक मारो, ब्रेक मार के नहीं, पिछले ब्रेक मारो। और आप देख सकते हैं कि ये इतना अभी लैग कर रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा टाइट करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे भी एक चूड़ी है और इसको जब हम ढीला कर दिए वहाँ से, तो ये भी ढीला हो गया। और आपको यहाँ पे इसको कसना, अभी कैसे कसना अभी हम आपको दिखाते हैं। और मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा सीरीज लगा दी है, तो थोड़ा कसने में दिक्कत हो सकती है, तो पहले हम इसको खोल के निकालेंगे, उसके बाद आगे काम करेंगे। A few moments later. तो अभी आप देख सकते हैं कि थोड़ा एक्स्ट्रा सीरीज मैंने लगा दिया है। तो यहाँ के नट खोलने के लिए हमको इस दोनों रीच का इस्तेमाल करना पड़ जाएगा, तभी हम कर पाएंगे। तो अभी हम पहले इसको ढीला करने के लिए सिलेंडर का इस्तेमाल करके इसको बड़े निकालेंगे हम। और ये प्रोडक्ट अगर आप अपनी गाड़ी में लगाना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप खरीद सकते हैं। ये इसमें शो के लिए काम आता है, बाकी इसका कोई यूज नहीं होता है, इसी आप शो के लिए लगा सकते हैं। और अभी आप देख सकते हैं कि हमको इसको जो ये वाला पार्ट है इसको धीरे धीरे प्रेस करना है। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार इसको अगर आगे दबाते हैं इस तरह से, तो ये जो है कप आगे जाएगा, और पीछे करेंगे तो ढीला होता है। तो अभी हमको टाइट करना है, तो इसलिए हम इसको टाइट करेंगे। एक बार हो गया, और ध्यान दें जितनी बार आप इधर कसेंगे उतनी बार आप उधर कसेंगे। तो ये दूसरी बार मैंने कर दिया, ठीक। अब उस साइड चलते हैं। हो रहा है और अभी आप देख सकते हैं कि कितना लैग कर रहा है इतना। और इसको इस वाले पोर्शन को भी हमको निकालना पड़ेगा। A few moments later. को अगर ये नट डायरेक्ट हो जाता है, काम कर देता है, तो आप ऐसे कर सकते हैं, डायरेक्ट घूम जाएगा। लेकिन अभी ये डायरेक्ट नहीं घूमेगा, तो पहले हमको इसको ढीला करना पड़ेगा। इसी वजह से हमने इसको खोला है। और अभी आप देख सकते हैं थोड़ा मेहनत करनी पड़ जाएगी। आपने देखा जैसे कि मैंने इसको ढीला कर दिया है। अब इसको जितना ज़रूरत हमको होगा उसके हिसाब से इसको हम कस लेंगे। तो देख सकते हैं हम कस रहे हैं इसको एक बार और ये 2 बार।
लेंथ देख सकते हैं। अब थोड़ा सा और मैंने कर दिया, अभी देख सकते हैं हो गया ये। अब यहाँ पे हमने बराबर कर लिया। अब इसको हम दोबारा यहाँ पे टाइट कर देंगे जितना भी। देखिए हमने 2 चूड़ी इसको हमने घुमाई है, तो 2 चूड़ी उसको भी घुमाना है। थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा कम कर दिया तो पहिया जो है तिरछा हो जाएगा, तो आपकी बाइक। और इसका बहुत ध्यान देना है कि जब भी आप इसको कसेंगे तो ये दोबारा आपको घूमने लगता है। इस पर आपको दोबारा ध्यान देना है कि इसको कसते समय घूमे ना। इसको हमने दोबारा टाइट कर दिया। अगर ये डायरेक्ट आपका नहीं घूमता है तब इसको ढीला करना है। अगर आप डायरेक्ट इसको घुमा सकते हैं, और इसके साथ जो आपको टूल किट में आपको ये बॉक्स में मिला होता है। अब इससे कम ज़्यादा करके इसको देख सकते हैं कि क्या ये लैप कर रहा है कि नहीं। तो ये नहीं कर रहा है, तो इसलिए मैं इसको फुली टाइट कर देता हूँ और इसे फिर से मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। A few moments later. तो हमने ढीला किया था, उसको हमको दोबारा टाइट करना है। तो जिसके लिए मैं फिर से रेंज का इस्तेमाल करूँगा जिसके पहले हम लोगों ने किया था। और जैसे कि हमने इसको टाइट कर दिया है यहाँ पे, और आपको यहाँ पे आना है इस डायरेक्शन पे, और आप यहाँ पे सेंटर मिला सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे थोड़ा यहाँ सेंटर पे कैमरा लाएगा। यहाँ से सेंटर में जो आप रॉड देख रहे हैं, इससे आप पहिए का आकलन लगाना है आपको कि आपने कहीं जरा भी तिरछा तो नहीं किया है। इसके अलावा कसने से पहले एक बार थोड़ा सा गाड़ी को आगे बढ़ाओ, अगला ब्रेक मार के फिर ब्रेक मारो, रुक जाओ, फिर पिछला ब्रेक मारो थोड़ा सा। ये देख सकते हैं, रुको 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 यहाँ रुको। और अभी चैन हमारा एकदम सही हो चुका है। अब सिर्फ हमको इसको यहाँ पे इस नट को हमको टाइट कर देना है, फुली टाइट जितना टाइट था ये। अभी आपने देख लिया कि किस तरह से भाई इस KTM बाइक के चैन को आप घर पे ही ठीक कर सकते हैं। तो टाइट कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि लोकल मिस्त्री आपको इसको काम करने के लिए आपको हिदायत देते हैं कि ऐसे होता है, आप लोगों ने करने में समर्थ होते हैं। तो आप इसको खुद से ये वीडियो देख के घर पे चैन को टाइट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नए टॉपिक।